मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग बोलेगा। सॉरी सॉरी सॉरी। कल संडे है, परसों साहब होमवर्क बना के आना। सर लड़का सो रहा है। सो रहा है? नहीं सर, नहीं सो रहे थे, पढ़ रहे थे। हम क्या बताए सब बता। बताए आप कल चड्डे डे है, चड्डी धो कर पहन लो। यही बोल।